हम देखो आप, हमने बहुत क्लीनिंग किया है आज इधर। इंडियंस को कुछ समझ नहीं है, कुछ सब हम कचरा हमारे घर में ही डाल देते हैं, हमारे घर के आसपास। हमें कुछ समझ नहीं है, इंडियंस है ही ऐसे। तो हमने ये क्लीन कर दिया आज। बहुत मतलब बहुत बार निकाला है यहाँ का प्लास्टिक वेपर रैपर्स, प्लास्टिक के बहुत कुछ निकाला है। क्लीन हो रहा है, कर दिया है। इसने भी क्लीन किया, मैंने भी क्लीन किया। ये हम इंडियंस की ऐसी ही हालत है। इंडियंस के घर में कचरा है, सिर्फ कचरा कचरा। हमें पता नहीं, हमें सिविक सेंस कुछ भी ऐसे नाम की चीज़ नहीं, हम कहाँ भी कचरा डाल देते। तो हमने आज क्लीन किया ये। देखिए आप, यहाँ बहुत सारा प्लास्टिक डाला हुआ था, प्लास्टिक के रेपर्स, प्लास्टिक के सब रैपर्स वेपर्स थे। हमने सब निकाले, 2-3 बार निकाले तो भी निकल रहे। हम इंडियंस ऐसे ही करते हैं, हमारे घर के आसपास सब जगह रोड पे। हमें कुछ नहीं कुछ पता नहीं सिविल मैनेज कैसे मैनेज करते गार्बेज को, कुछ नहीं पता। हमको कुछ समझ भी नहीं है कैसे बिहेव करते हैं, कैसे हमारे को बच्चों को अपब्रिंगिंग करते हैं, कुछ उसको समझ देते हैं कैसा वो बड़ा होता है, कुछ भी नहीं। देखिए हमने क्लीन किया आज। बाय बाय। तो गाइस, सपोर्ट बनाए रखना, अपना सपोर्ट करना हमें। हमने क्लीन किया आज इधर। हम यहाँ पे लॉन भी लगाएंगे। तो गाइस आप ऐसे मत करना, आप हम आपके घर के आसपास की जगह क्लीन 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 करना, क्लीन रखना उसे। और गार्बेज को गार्बेज के ठिकाने रखना, और प्लास्टिक का हो सके उतना कम यूज़ करना। और देखिए हमने क्लीन किया है आज। हम यहाँ पे लॉन भी लगाएंगे। यह पेड़ भी बड़ा हो जाएगा, पेड़ भी। देन कचरा में फेंक देता हूँ। और यह बाय बाय। तो सपोर्ट बनाए रखना अपना, और हमें सपोर्ट करना। बाय बाय।